Hello students, welcome to the second session on games and tournaments. In this session, now we'll move to the type of question which are asked in CAT, ZAT and other NGA exams. So directly to the point, in the previous session we understood how to structure the information. This is all about solving the types of questions which are asked in the exam. So grab your pen and paper and then start solving along with the questions. Make sure that you understand each and every aspect, okay, while solving these questions. In case you have any difficulty, you can rewind the video and see it. But make sure that you understand everything. Naji sir will explain all the concepts in detail, all the solving process in detail. This is a more of a solving video because games and tournaments, is the type differs all the time. So there is no particular theory about it, but then you have to learn how to process or how to solve these kind of questions. So that is the agenda. Everyone, let's start learning. Now, let's see what we are going to study today. See, games and tournament is an important topic as per CAT is concerned. Last year, CAT mein games and tournament ke questions har ek slot mein the, right? So we'll be solving different types of questions based on games and tournament. Iska first class jo hua tha, in that first class, we have solved question based on hum log tables bana kar ki, if you remember, jaise ki agar there are 8 teams playing games, so hum log karte kya tha ki us kaise main bas recall karwa raha hu, theek hai, A, B, C, D, E, F, G, H, maan lo 8 teams and they are playing games with each other, to hum log karte kya tha ki uska ek grid hum log banate the. All right, और इस ग्रिड के बेसिस पे हम लोग जो इन्फो होता था वो नोट करके आउटकम ऑफ द गेम्स से रिलेटेड हम लोग इस ग्रिड को फिल करते थे. यू रिमेम्बर गाइस, याद है सबको? जैसे कि अगर लाइक इस ग्रिड को बना करके बहुत पहले मैंने क्लास लिया था, इसलिए मैं रिकॉल करवा दे रहा हूँ सो दैट के तुम लोगों को याद आ जाए कि हम लोगों ने किस टाइप के क्वेश्चन सॉल्व किए हैं. नाउ इस टाइप के क्वेश्चन भी कैट में बहुत बार आए हैं, राइट? तो इस ग्रिड में होता क्या था कि इसको पहले तो कैंसल आउट कर दिया हम लोगों ने कि उसके बीच में गेम्स नहीं होगा. फिर जो भी इन्फो दिया हुआ रहता था बेस्ड ऑन दैट वी नीड टू फिल दिस ग्रिड. लाइक के अगर मान लो कि बी वॉन हिज गेम अगेंस्ट सी, तो हम लोग करते क्या थे कि बी का यहाँ पे वॉन, सी का बी में यहाँ पे लॉस्ट करके वी फिल दिस टेबल एंड बेस्ड ऑन दिस हम लोग उसको फिर इस टेबल के बेसिस पे वी आंसर द क्वेश्चन. You remember it? कितने लोगों को याद है ये चीज कि हम लोगों ने इसके बेसिस पे क्वेश्चन सॉल्व किए थे? Just give me a thumbs up. Yes, you remember that. All right. Okay, that's great. तो इसके बेसिस पे लाइक हम लोगों ने क्वेश्चन सॉल्व किया था. इसका जो क्वेश्चन होता है इसका बेस क्या होता है कि सम ऑफ द इंफॉर्मेशन विल बी गिवन जिसमें से हम लोग आधा ग्रिड भर पाते हैं. Now, based on our logic, which we need to apply, हम लोगों को ग्रिड को कंप्लीट करके हम लोगों को आंसर करना होता है, राइट? तो इस ग्रिड बेस्ड सॉल्विंग ऑफ गेम्स एंड टूर्नामेंट पर बेस्ड वी हैव ऑलरेडी सॉल्व्ड टू सेट्स, दैट्स आर गेम्स एंड टूर्नामेंट शीट वन, इफ यू रिमेम्बर, राइट? तो अगर किसी को कोई क्लास अगर ऐसा है कि जो अटेंड नहीं किया था लास्ट क्लास, वो डायरेक्टली ये कर रहा है, तो फिर मुझसे शीट ले लेना, एक बार सॉल्व कर लेना और देन वी विल डिस्कस फर्दर, राइट? तो आज का जो क्लास का एजेंडा है विल बी डीलिंग दोस टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस इन विच मैचेस के बारे में इन्फरेंस हम लोग निकालेंगे टेबल्स से, राइट? नाउ टेबल्स पे किस टाइप के क्वेश्चंस हम लोग डील करने वाले हैं, आई जस्ट गिव यू एन इलस्ट्रेटिव एग्जांपल. नाउ बेस्ड ऑन दैट वी विल बी हैविंग अ सॉल्विंग ऑफ टू सेट्स, ऑलराइट? तो ये क्वेश्चन बहुत ही कॉमन है, कैट में भी बहुत बार आ चुका है इस टाइप के क्वेश्चन, और इनफैक्ट non-CAT exams like ZAT and IFT, ये ऐसे questions आते हैं. Basically, जो मैंने illustrative example लिया है, this is a question of ZAT 2018, right? तो इससे मैं present करूँगा, I'll just try to explain you that के what inference we can draw based on the tables given. Now, उस चीज को सीख करके we are going to apply that in our next two sets, all right? तो एक type का question ये पूरा हो जाएगा हम लोगों का. सी ये इसके बाद गेम्स एंड टूर्नामेंट के जो हम लोगों की जो एडवांस लेवल की जो क्लासेस होगी उसमें हम लोग विल बी सॉल्विंग डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस जो कि अभी लेटेस्ट में आए हैं कैट में, राइट? तो एक बार हम लोग कवर अप कर लेंगे, फिर एडवांस लेवल अनस्ट्रक्चर्ड अपनी जो क्लासेस होती है
उसमें विल बी सॉल्विंग सम डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस ऑफ गेम्स एंड टूर्नामेंट, राइट? ओके, सो लेट्स बिगिन विद दिस. इट्स लाइक के एक बार देखो कि व्हाट दिस क्वेश्चन सेज. इट सेज दैट देयर आर सिक्स टीम्स आर प्लेइंग इन अ हॉकी टूर्नामेंट, ए बी सी डी ई एफ आर द नेम ऑफ द टीम्स गिवन, where each team is playing against every other team exactly once. Now this has been given that ki each team is playing against every other team exactly once. At an intermediate stage, the status is as follows. Now some status is being given at the intermediate stage, right? ye pura ka pura jo fixture hai ye game ke pura ka pura complete hone ke baad ka nahi hai, after some intermediate stage this fixture is being given, right? Now, इसमें ना दो टाइप्स की क्वेश्चंस आते हैं गाइस, ध्यान दीजिएगा. द फर्स्ट टाइप इन विच के द टेबल इज कंप्लीट, जिसका मैं अभी एग्जांपल तुम्हें प्रेजेंट कर रहा हूं कि कंप्लीट टेबल के बेसिस पे. सेकेंड टाइप विल बी कि द टेबल विल बी इनकम्प्लीट. इन दैट केस यूजिंग आवर लॉजिक वी फर्स्ट नीड टू कंप्लीट द टेबल एंड बेस्ड ऑन दैट वी नीड टू ड्रॉ इन्फेरेंसेस. ऑलराइट, ठीक है. इसमें एक स्टेप बढ़ जाता है कि वी नीड टू कंप्लीट द टेबल एंड बेस्ड ऑन द कंप्लीट टेबल वी नीड टू ड्रॉ द इन्फेरेंसेस. यहां पे टेबल इज ऑलरेडी बीन गिवन, वी जस्ट नीड टू स्टार्ट विद द इन्फेरेंस वाला पार्ट, राइट? ऑलराइट, सो व्हाट आर द थिंग्स व्हिच कुड बी रिप्रेजेंटेड इन द फॉर्म ऑफ अ टेबल इन अ गेम्स एंड टूर्नामेंट क्वेश्चन, ये समझ लो. बहुत ही बेसिक रहता है गाइस. यहाँ पे देखिए, द नंबर ऑफ मैचेस प्लेड, number of matches won, number of matches lost, number of matches drawn, goals scored, agar football wagera is tarah ka koi ya hockey tournament ka diya hua to goals scored by the team, goals conceded by the team. Now these are the things which will be given, right? Okay, now ab yahan pe hum log iske bullet points pe aate hain. It says that the team that scored more goals than it conceded, conceded matlab ki tumhara opponent tumhare khilaf jo goal karta hai, that the goals conceded, right? So more the number of goals scored than conceded, the team win the match. Equal hai to obviously draw hoga, right? Aur agar goals conceded zyada hai as compared to goals being done, in that case the team lost the match. Ye simple sa logic hai, right? Now, इसको रीड कैसे करेंगे? यहाँ पे इट्स बीन गिवन दैट कि इन अ मैच प्लेड बिटवीन टीम एक्स एंड टीम वाई, इफ टीम एक्स स्कोर वन एंड कंसीड्स नन, एक्स और वाई में गेम हो रहा है, इफ अ टीम एक्स स्कोर्ड वन गोल एंड कंसीड नन, दिस विल बी रिप्रेजेंटेड एज एक्स वाई. नाउ दिस कैन बी रीड एज के एक्स ने एक गोल किया, वाई ने जीरो गोल किया, सो दैट्स वाई गोल्स स्कोर्ड इज मोर देन गोल कंसीडेड, तो एक्स ने मैच जीत लिया, एक्स वन. Very simple, right? ठीक है. Now इसमें based on the table given, based on the matches played, based on the number of matches won, lost or being drawn, based on the goals scored by the team or the goals conceded, हम लोग बहुत सारे inferences draw कर सकते हैं guys, right? जैसे कि अगर मैं बोलूं कि अभी तो ये जो इंटरमीडिएट स्टेज के मैचेस दिए हुए हैं, इसमें क्या हम लोग देख सकते हैं कि हर एक टीम जो है वो दो दो मैच खेल चुकी है, राइट? तो अब कितने मैचेस होने थे इस टूर्नामेंट में, तो टोटल नंबर ऑफ मैचेस कितने होंगे, तो हर एक टीम जो है वो एक दूसरे से एक मैच खेल रही है, राइट? है ना, तो छह टीम है, तो द टोटल नंबर ऑफ मैचेस विल बी 6c2, दैट इज 15, राइट? तो ये तो हम लोगों को समझ में आता है कि इट्स लाइक कि टोटल नंबर ऑफ मैचेस कैसे निकालेंगे हम लोग, तो वी कैन इजीली फाइंड द टोटल नंबर ऑफ मैचेस. उससे हम लोग अभी बात नहीं है बेसिकली. यहाँ पे कब क्या हुआ है कि यहाँ पे हर एक टीम दो दो मैच खेल चुकी है, राइट? ठीक है. नाउ नंबर ऑफ मैचेस वॉन, नंबर ऑफ मैचेस लॉस, नंबर ऑफ मैचेस ड्रॉन, इसको गौर से देखो. गोल्स स्कोर्ड बाय द टीम, गोल्स कंसीडर्ड बाय द टीम, दिस इज बीन गिवन, ऑलराइट? तो वॉट इन्फरेंसेस वी कैन ड्रॉ बेस्ड ऑन द टेबल, राइट? अभी क्वेश्चन में हम आते भी नहीं है, लेट्स ट्राई टू ड्रॉ सम इन्फरेंसेस, राइट? अब ध्यान से देखिए, यहां पे नंबर ऑफ मैचेस वॉन ए का दो है, ऑलराइट? नंबर ऑफ मैचेस वॉन बी का एक है, नंबर ऑफ मैचेस वॉन सी का एक है, ठीक है? नंबर ऑफ मैचेस ड्रॉ किसके बीच बीच में हुई है, तो ध्यान दीजिए कि टीम बी ने एक मैच ड्रॉ किया है, टीम सी का एक मैच ड्रॉ है, टीम डी के दोनों मैच ड्रॉ है. ऑलराइट, नाउ व्हाट आर द इन्फरेंसेस व्हिच वी कैन ड्रॉ?
कैन आई से दैट के बी का जो मैच हुआ है सी के साथ वो ड्रॉ होगा? यस और नो, एकदम फास्ट कमेंट कीजिएगा. यस, पॉसिबल है क्या ये? ध्यान से फिर से देखो, अगर बी का मैच ये जो ड्रॉ है बी का सी के साथ हुआ होगा, तो डी के दो मैच जो ड्रॉ है वो डी किसने के साथ, किसके साथ किया करेगा? Now this is what I called inferences based on table. के फिर अगर B का C के साथ मैच ड्रॉ हुआ होगा, जितने भी मैचेस हुए हैं अभी तक, all right? तो अगर B का C के साथ मैचेस ड्रॉ हुआ होगा, तो in that case फिर D के जो दो ड्रॉ है वो कहाँ गया? वो किसके साथ करेगा ड्रॉ? ऐसा तो नहीं है कि टीम D से ही खेल के ड्रॉ कर रहा हो, right? Not possible, right? तो if someone is drawing an inference that के एक मैच हुआ होगा B और C और ये मैच ड्रॉ हुआ होगा, so this is a wrong inference. कितने लोगों को समझ में आ रहा है? So what is the right inference in that case? अभी तक जो टेबल दिया हुआ है कि नहीं, जो जो बी और सी का मैच ड्रॉ नहीं हुआ होगा, वो बी का एक मैच हुआ होगा डी के साथ, एंड दैट विल बी अ ड्रॉ. बी का एक सी का एक मैच हुआ होगा डी के साथ, एंड दैट विल बी अगेन अ ड्रॉ. सो डिड यू गेट द राइट एंड द रॉन्ग इन्फरेंसेस विच आई वॉज टॉकिंग अबाउट? यस, थम्स अप, आई विल प्रोसीड. यस, easy one, right? Now, अब यहां पे ध्यान देना कि अभी जो है इंटरमीडिएट स्टेज के मैचेस दिए हुए हैं, जहां पे हर एक टीम दो दो मैच खेल चुकी है. चलो एक बहुत ही बेसिक क्वेश्चन पूछते हैं कि अभी जो इंटरमीडिएट स्टेज में दिया हुआ है, कितने नंबर ऑफ मैचेस प्लेड हैं? टोटल नंबर ऑफ मैचेस कितने अभी तक, मतलब अभी तक कितना मैच खेल चुका होगा, मतलब टोटल नंबर ऑफ मैचेस इस टूर्नामेंट में कितने हुए होंगे जिसके बाद ये टेबल बना है? सिक्स. Yes, किसी को 12th तो नहीं लग रहा है ना? The basic mistake which will be committing, अगर तुम ये 12 बोल रहे हो तो, क्योंकि यार ये number of matches played हम ये जोड़ करके ये नहीं कर सकते 12. We need to, I need to divide it by 2. A, B से और B, A से तुम दोनों count कर लिए हो इसको. As a different, two different match, right? So total number of matches played is 6, right? यहाँ पे जो हम दो matches का inference हम निकाल दिए, based on the number of matches drawn, right? So can you draw some inferences of the other four matches possible based on the number of matches won, draw, lost, iske basis pe? Ek kaam karte hain, abhi na goals scored by the team, goals conceded, usko chhod do 2 minute ke liye, theek hai? Ek stage bas ek ek karke aage badhte hain. Kya hum inferences aur nikal sakte hain kya? Number of matches won, number of, kyunki humko pata hai ki there will be total in 6 matches hue hain. ठीक है, तो पहला इन्फरेंस इन व्हाट टर्म्स, तो फर्स्ट के किसके किसके बीच मैच हुआ होगा और उसका कॉन्सिक्वेंस क्या पॉसिबिलिटी है. लेट्स सी लोग क्या निकालते हैं आज. आई एम इंटरेस्टेड इन नोइंग दैट. तो मैं एक दो मिनट का टाइम मैं दे रहा हूं, जस्ट ट्राई टू फाइंड आउट ऑल द इन्फरेंसेस बेस्ड ऑन द नंबर ऑफ मैचेस वॉन, ड्रॉ एंड लॉस्ट. जैसे कि ये दोनों निकाला ना मैंने ड्रॉ के बेसिस पे, वैसे चार मैचेस को और निकालिए तो जरा. मैं दो मिनट का टाइम दे रहा हूँ, इत्मीनान से सोचो, एंड अगर निकल गया तो जस्ट मुझे चैट बॉक्स में मुझे पिंग कीजिए, राइट?
चलो गुड गुड हिमांशु हर्ष जितने जिसने रिप्लाई किया है राइट ग्रेट ठीक है। ये बस दो दो मिनट क्या 1 मिनट का भी ये इन्फेरेंस नहीं है, बहुत इजी है। नाउ लेट्स सी, इसको प्रोसीड करके खत्म करते हैं, बाकी एक पॉइंट में सोचने के लिए मैं बोलूंगा फिर आप लोगों को राइट। तो लेट्स सी व्हाट कुड बी द अदर्स गेम प्लेड। सबने दो दो गेम खेले हैं, डी के दोनों गेम मैंने लिख दिया राइट। अब ए पे आते हैं, लेट्स सी कि व्हाट्स बीन व्हाट आई कैन व्हाट इन्फेरेंस वी कैन ड्रॉ। ए नंबर ऑफ मैचेस वॉन इज 2। नाउ अब ये वॉन है तो किसी के अगेंस्ट वॉन किया होगा राइट। तो नंबर ऑफ मैचेस लॉस्ट की लिस्ट में आई है, लॉस्ट बस ई और एफ ही है, दो दो। तो आई एम 100% श्योर दैट कि ए का मैच हुआ होगा ई के साथ एक और ए का मैच हुआ होगा एफ के साथ एक। अग्री? यस। एंड ए का मैच ई के साथ हु वॉन? ए वॉन राइट। ए का मैच एफ के साथ Who won? A won, definitely. All right. चलो ए के दोनों मैच हो गए, बाकी बचा हुआ मेरे पास मैचेस किसके हैं? बी का बचा हुआ है ना? बी का एक मैच बचा हुआ है और सी के मैच बचे हुए हैं, डी के दोनों मैच हो गए, ई और एफ का बचा हुआ है। बाकी मैचेस का इन्फरेंसेस गाइस, बाकी लोग जो कमेंट नहीं किए 2 मिनट के लिए बस सोचो, इट्स वेरी इजी। बी का किसके साथ मैच हुआ है? कैन आई फाइनलाइज? बी और सी का बचा हुआ है ई और एफ, कैन आई से दैट ये किसके साथ हुआ है? आई कांट से राइट। बी का ई या एफ के साथ पॉसिबल है, सिमिलरली सी का भी ई या एफ के साथ पॉसिबल है राइट। नाउ व्हाट आई नो दैट कि बी का जो मैच हुआ है तो बी का एक ड्रॉ था, एक है वॉन, तो इट मस्ट हैव बी लाइक बी वन। सी पे आते हैं, सी का नंबर ऑफ मैचेस वन इज अगेन वन, सो इस तरह के सी वन। आई डोंट नो किसके साथ हुआ है बट ये पॉसिबिलिटी है कि बी का ई से हुआ होगा तो सी का एफ से, या बी का एफ से होगा सी का ई से राइट। यहां तक क्लियर है सबको गाइस? इज दिस क्लियर टू एवरीवन? यप। शैल आई प्रोसीड? किसी को कोई डाउट तो नहीं है? ऑलराइट, सो लेट मी प्रोसीड फर्दर। नाउ तो दीज आर द मैचेस विच वी कैन इन्फर दैट कि ये ड्रॉ हुआ होगा, ये जीता होगा, ये भी जीता होगा, पर किसके बीच में है ये अभी तो हम लोग इन्फरेंस नहीं निकाल पाए हैं राइट। ठीक है। नाउ एक चीज और ध्यान देना कि कभी भी तुम्हारा कंप्लीट टेबल अगर दिया हुआ है अपार्ट फ्रॉम वॉट इन्फरेंस वी हैव ड्रॉन, एक बहुत ही कॉमन सेंस वाली बात है कि यहाँ पे नंबर ऑफ मैचेस वॉन, मान लो कि नंबर ऑफ मैचेस वॉन कितने हैं टोटल, ध्यान दीजिए 4। ऑब्वियसली नंबर ऑफ, क्यों? जब एक टीम अगर जो जीत रही है तो किसी के अगेंस्ट में जीत रही होगी ना, तो नंबर ऑफ मैचेस वॉन अगर 1 है तो दैट हैज टू बी नंबर ऑफ मैचेस लॉस्ट। एक जीत रहा तो एक हार रहा है, ठीक है, तो वो पेयर में है राइट। नंबर ऑफ मैचेस ड्रॉन, यहां पे ध्यान देना, दैट हैज टू बी लाइक सम हैज टू बी एन इवन नंबर, यहां पे अगर इसको लिख रहे हैं तो, है ना? क्योंकि अगर किसी एक का ड्रॉ दिया तो दूसरे के अगेंस्ट में ड्रॉ किया, उसका भी एक ड्रॉ है, तो टोटल ड्रॉ 2 हो जाएगा एक एक ड्रॉ की इसमें, जब इसमें लिखेंगे नंबर ऑफ मैचेस ड्रॉ में। बी का भी ड्रॉ, मान लो कि बी और सी ड्रॉ किया हुआ था बाकी 10, तो वो लिखते ना कि 2 ड्रॉ है राइट। सेम गोज कि गोल्स स्कोर्ड बाय द टीम अगर टोटल तुम एड ऑन करोगे, 5 5 10 11 12 13 14 14, गोल्स कंसीडर्ड सेम होगा ऑब्वियसली। दीज आर कॉमन सेंस राइट, के ये इसमें किसी को डाउट तो नहीं है ना, ये कॉमन सेंस बोल के तो मैं निकाल दे रहा हूँ, बट लाइक के बहुत लोग इसमें भी डाउट होता है, आई डोंट नो, अगर है तो बताओ मैं क्लियर कर दूंगा। दिस इज जस्ट लाइक बहुत ये इजी चीज है, अगर कोई भी अगर गेम्स वगैरह देखता है तो कोई दिक्कत तो नहीं है इसमें। सलाई प्रोसीड। ठीक है, ओके, लेट्स सी व्हाट्स बीन गिवन ओवर हियर। क्वेश्चन में आते हैं हम लोग, व्हाट इज द विच ऑफ द फॉलोइंग स्कोरलाइन इज नॉट पॉसिबल आउटकम ऑफ द टूर्नामेंट।
जस्ट मिनट, ये क्वेश्चन गलत उसमें हो गया यार, मैंने इसको आज ही कॉपी पेस्ट मारा था जैट के पेपर से, तो ये क्वेश्चन गलत है। इसका क्वेश्चन एक बार चेंज कर लो, क्वेश्चन लिख लो। क्वेश्चन इसका था कि विच, मैं शीट जब शेयर करूंगा तो मैं चेंज कर दूंगा, विच ऑफ द फॉलोइंग मैचेस आर येट टू बी प्लेड। ऑल राइट, सो फर्स्ट ऑप्शन पे आते हैं ए बी एंड सी डी। सी डी तो हो चुका है, रॉन्ग आंसर। अगेन सी डी इज द फर्स्ट, ये भी नहीं होगा। ई एफ एंड बी डी, बी डी इज ऑलरेडी प्लेड, ड्रॉ है जो, ये भी नहीं होगा। ए बी नहीं हुआ है एंड ई एफ नहीं हुआ है, सो दिस इज द करेक्ट आंसर। ऑलराइट गाइस, ओके नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं इसका। नाउ दिस इज बेस्ड ऑन द इन्फरेंसेस व्हिच वी कैन ड्रॉ ऑन द बेसिस ऑफ गोल्स स्कोर्ड एंड गोल्स कंसीडेड, राइट? ठीक है, एक बार गो थ्रू कीजिए एंड ट्राई टू आंसर इट करेक्टली, देखते हैं कितना लोगों को समझ में आता है। विच ऑफ द फॉलोइंग स्कोर लाइन इज नॉट पॉसिबल आउटकम इन द टूर्नामेंट। ये जो अभी जो यहाँ पे दिया हुआ है टेबल, ये स्कोर लाइन पॉसिबल नहीं है। कौन सा इनमें से कौन सा स्कोर लाइन पॉसिबल नहीं है ये बोल रहा है। टेक अ मिनट, थिंक एंड आंसर। यस हिमांशु, यू आर करेक्ट। एक बार एक्सप्लेन करोगे ना उसको, जस्ट जस्ट अपने आंसर्स को एक्सप्लेन करना मुझे जब जब इसको जब बताएंगे। ओके शरण्या, गुड, करेक्ट। ध्यान दो इसमें, इसमें जब डील करूंगा इसको कैसे प्रोसीड करेंगे हम लोग, जब हम लोग स्कोर लाइन की बात कर रहे हैं और नंबर ऑफ गोल्स कंसीडेड एंड स्कोर की बात कर रहे हैं। तो चलो इसके पहले हिमांशु, कैन यू एक्सप्लेन कैसे आया था? तो सबसे पहले तुम ही आंसर किए थे इसका, ऑडियो ऑन करके टू द क्लास। सर एक सेकंड सर, ई हैज स्कोर्ड वन गोल एंड एफ हैज स्कोर्ड नन, सो एंड बोथ ऑफ देम हैव प्लेड अगेंस्ट ए, सो ई मस्ट हैव स्कोर्ड एटलीस्ट वन गोल। सो अगर ये देखे ऑप्शन देखे, ए एफ का 4-0, तो फिर मतलब ए ई का 1-1 हो जाएगा, तो वो ड्रॉ हो जाएगा। एग्जैक्टली गुड, चलो आप, मुझे तो समझ में आ गया तुम्हारा एक्सप्लेनेशन। क्लास किसी को मैं एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ एक बार और इसको लूसिडली वे में, लूसिड वे में, ठीक है। देखो यहाँ पे टीम ए और एफ का बोल रहा है कि इसका स्कोर लाइन जो है वो 4-0 से है। क्या ये पॉसिबल हो सकता है क्या? लेट्स सी, यहाँ पे एफ का मैच एक हो गया है, राइट? एफ का मैच है यहाँ पे, मान लो कि ये 4-0 से मैच होता, इसको मैं अगर पॉसिबल मानता हूं, तो ए का टोटल गोल्स स्कोर देखो कितना है, 5 है ना? तो ए का जो एक और मैच जो है ये वाला, इसमें ए मस्ट हैव स्कोर्ड वन गोल, तभी तो टोटल जोड़ के उसका 5 होगा, है ना? अब ए का कंसीडेड कितना है गोल्स, ध्यान दीजिए, अगेन द गोल्स कंसीडेड बाय द टीम ऑफ ए, टीम ए इज 1, तो यहां पे एफ ने तो एक भी गोल नहीं किया था, राइट? एफ का तो 0 था, तो ई मस्ट हैव लाइक एक गोल किया हो, तभी तो ए का मेरा कंसीडर्ड 1 होगा, राइट? इन दिस केस में तो ये मैच ड्रॉ होना चाहिए फिर, यहाँ पे तो रिजल्ट है ए वॉन, सो दैट्स व्हाई दिस स्कोर लाइन इज नॉट पॉसिबल।
ऑल राइट, ये समझ में आ गया हर किसी को? सो दिस इज व्हाट आई कॉल अ इन्फरेंस ड्रॉन बेस्ड ऑन द गोल्स स्कोर्ड या गोल्स कंसीडेड. इसमें एक चीज ध्यान देना गाइस, ये दो तीन बार क्वेश्चन पहले कैट के आ चुके हैं. देखो लाइक इसमें बेसिकली हम लोग करना क्या होता है ना, आई एम यूजिंग अ टर्म जो कि बहुत जगह काम आता है DIR में, जिसको हम लोग बोलते हैं फ्रीक्वेंसी मैचिंग. इसमें बेसिकली होता क्या है कि हम लोगों को फ्रीक्वेंसी मैच कराने होते हैं, राइट, कि गोल्स कंसीडर्ड कितना पॉसिबल है, कितना स्कोर पॉसिबल है, राइट. जैसे कि अगर मैं यहां पे ध्यान दू तो व्हाट आई कैन से ना, कि अगर मान लो कि इसके 7 गोल है, ठीक है, मैं एग्जांपल ले रहा हूं ये बेसिकली, ठीक है, कि टीम एफ गोल्स कंसीडर्ड 7 है, ठीक है. तो अब ये 7 अगर दो मैच में हुआ है, तो हमको ऐसे किसी टीम का 2 मैच देखना पड़ेगा जिसमें कि दोनों मैच का गोल्स स्कोर जोड़ करके 7 आए. वो पॉसिबिलिटी हो सकता है. आई कांट से कि जो टीम एफ का जो है वो मैच डी और ई के साथ हुआ होगा. रीजन भी कि डी और ई मिला करके भाई दोनों ने एक एक गोल किया है, तो 2 गोल्स स्कोर्ड है, तो इसकी फ्रीक्वेंसी से मैच ही नहीं करेगा ना. नाउ ये जो टर्मिनोलॉजी जो मैंने यूज किया है ना, आई हैव सीन अ लॉट ऑफ लॉजिकल रीजनिंग सेट्स इन द रिसेंट ईयर्स व्हिच हैज बीन मेड बेस्ड ऑन फ्रीक्वेंसी मैचिंग. बेसिकली हम लोग क्लास में भी करेंगे इसको सॉल्व बहुत सारे क्वेश्चन पे बेस्ड, ठीक है. तो इसको कहीं पर नोट कर लेना, दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट व्हाट आई टॉट अबाउट. कि हम लोग करना क्या होता है कि जैसे कि मार्क्स है या फिर सैलरी है, तो जोड़ करके अगर 3 का इतना आ रहा है, तो मेरे को देना पड़ेगा कि व्हाट आर द पॉसिबिलिटीज जिसको जोड़ करके हम वो अचीव कर पाएंगे. अगर वो कर ही नहीं पाएंगे तो दैट्स लाइक आई एम डेड श्योर कि ये मैचेस नहीं हुए होंगे. गेटिंग अ पॉइंट गाइस, यहां तक समझ में आ रहा है क्या बोल रहे हैं? जस्ट मुझे याद आ गया ये फ्रीक्वेंसी मैचिंग का, दैट्स व्हाई आई एक्सप्लेन्ड. गॉट इट एवरीवन? ऑलराइट, फ्रीक्वेंसी मैचिंग बोल दो इसको, फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन बोल दो इसको. इसके बेसिस पे बहुत सारे DIR और बहुत सारे LR के सेट्स आए हैं यार, ठीक है, एंड वी विल बी सॉल्विंग दोस क्वेश्चंस आल्सो इन क्लास, राइट. सो लेट्स प्रोसीड यार, कुछ रिस्पांस दे दो एंड आई विल प्रोसीड. यहां तक क्लियर है हर किसी को? यस, थैंक यू. बस इतना ही करना होता तुम लोगों को, एक टीचर खुश हो जाता है कि यस एक्चुअली यू आर लाइक अटेंडिंग द क्लास. इट्स वेरी टफ टू कंडक्ट एन ऑनलाइन क्लास, यू नो दैट, राइट. ओके चलो प्रोसीड करते हैं फिर हम लोग. तो वॉट एवर वी हैव लर्न इन थ्रू दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन, दैट के हम लोगों को थोड़ा सा गोल्स स्कोर्ड कंसीडेड मैचेस ड्रॉन लॉस्ट वॉन के बेसिस पे हम लोग इन्फरेंस ड्रॉ कर सकते हैं गेम्स के बारे में, राइट. तो इसके बेसिस पे हम लोग कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं, ठीक है. इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस है, तो एक बार हम लोग आई विल ट्राई के उसको सॉल्व करें. नाउ जो सेट 1 है उसमें ऑब्वियसली जो क्वेश्चंस है इसमें ऑल द डेटा इज नॉट बीइंग गिवन, राइट, मतलब टेबल जो है वो मिसिंग है. तो थोड़ा सा इसमें दिमाग लगाना, नॉट अ वेरी टफ वन, यू विल बी एबल टू आंसर ऑल द क्वेश्चन, आई एम प्रीटी मच श्योर. ये विजिबल है या फिर डू आई नीड टू जूम इन? All right, then start solving this question. Set 1, your quiz competition ka hai, right? Go through the info given, go through the table given, go through the points, and based on those, draw some inferences ki kya hua ho, kya possibility, and come up with the right answer. All right, guys? Okay, chalo, theek hai. Ek bar isko dekh lete hain ki how we can solve this question. As I said na, ke frequency matching par based bahut sare questions aate hain. So in this particular question, we just need to do nothing but wahi cheez hai ki frequency distribution in terms of points, right? So what's been given in the question? Just let's get in the details of what is being given. In a quiz competition, there are two academies given, Alex and Zed. With 5 groups, each competed against each other, such that each group of an academy competed against all the 5 groups of the other academy exactly once. So, Alex Academy ke jo 5 groups hai, they are competing against the groups of Z Academy, right? And in any round, the winner was given 3 points. So, if someone wins a particular round of a quiz, the point given is 3.
And the loser was awarded no points. So for a loss, no point is being awarded. In case of draw, the two groups were awarded 1 point each, right? So this has been given that draw ke case mein 1 point hai. Kahin kahin pe to we'll find in some questions that ki agar wo lose kar raha hai, to negative some points, negative one, negative two, minus one, minus two, aisa mil raha hai. ठीक है तो उससे थोड़ा सा पॉइंट डिस्ट्रीब्यूशन में और ज्यादा केसेस बन सकते हैं. यहाँ पे बहुत ही सिंपल है कि विनर गेट्स 3 points, लूजर 0 एंड ड्रॉ पे 1 point है, राइट. नाउ दिस हैज बीन गिवन दैट कि द बिलो प्रोवाइडेड पार्शियल इंफॉर्मेशन अबाउट द विंस, ड्रॉ एंड लॉस फॉर ईच ग्रुप्स, ऑलराइट. मोरओवर इट इज ऑल्सो नोन दैट देयर आर टू टेबल्स गिवन विच इज पार्शियली फिल्ड. वी नीड टू फिल द नंबर ऑफ विन, लॉस एंड ड्रॉ बेस्ड ऑन द पॉइंट्स गिवन. All right, points देखो सबके दिए हुए हैं. Similarly, Z Academy का जो table है वो incomplete है, so based on the points we can fill the table. Moreover, it is also known that each group won at least one round, right? So हर एक group कम से कम एक round तो जीती ही जीती है, right? And G1 lost round against K5. G1 और K5 में match जो हुआ है, so it's like K5 won. And while G4 lost against K1, all right. So G4 or K1 में जो हुआ है वो K1 won है, right? This is being given. And based on the info, we need to answer the question given, right? Now ध्यान देना. पहले मैं tables को fill करता हूँ, पर इसके basis पर कुछ हम लोग inference भी draw करेंगे जो कि question में नहीं पूछा है, but we can infer based on the number of matches won, draw or lost, all right? तो पहले फिल करते हैं. फिल करना बहुत ही इजी है गाइस. पॉइंट्स पहला जीवन का आते हैं, जैसे कि इसका जीवन स्कोर 10 पॉइंट्स. नाउ जिन्होंने मुझे अभी आंसर किया है ना, आई वांट यू गाइस नॉट टू पार्टिसिपेट, बट बाकी जिन्होंने आंसर जिन्होंने नहीं किया है, राइट, अपना ऑडियो को ऑन करके व्हाट आर द पॉसिबिलिटीज ऑफ विन, लॉस एंड ड्रॉ एक बार मुझे बताइए. कोई भी वॉलंटरली के अगर 10 पॉइंट्स करना है तो व्हाट कुड बी अ पॉसिबिलिटी, राइट, क्या पॉसिबल है. ये सब फॉर जीवन द पॉसिबिलिटीज कुड बी इट ईदर वन 3 मैचेस एंड ड्रॉ 1 एंड लॉस्ट. ऑलराइट, ओके. इज देयर एनी अदर पॉसिबिलिटी अपार्ट फ्रॉम दिस वन? यस सर, फॉर 10 पॉइंट्स नहीं, आई गेस पॉसिबिलिटी 2 6 7 8 9 10. नहीं सी, अगर एग्जैक्टली बस यही हम लोगों को काउंट करना है, राइट. देखो यहाँ पे पॉइंट्स 10 थे, तो अगर इसका मान लो कि किसी ने 2 विन किया होता, राइट, सो 2 विन में तो फिर इन दैट केस में 6 पॉइंट 4 ड्रॉ होना होता, विच इज नॉट पॉसिबल, राइट, है ना. Yes. 4 विन हो नहीं सकता है, रीजन बिंग के 4 विन करोगे तो 4 × 3 12 पॉइंट्स हो जाता, राइट. 4 विन तो वो भी नहीं पॉसिबल है, तो इन दैट केस देयर इज ओनली वन पॉसिबिलिटी दैट यू 3 विन, लॉस 1 एंड ड्रॉ 1 फॉर 10 पॉइंट्स. ऑन अ सिमिलर फैशन वी नीड टू फिल द टेबल, राइट. सेकंड वाले के लिए कोई और बताओ अभी, जो कोई और पार्टिसिपेट करो यार, लेट्स मेक इट इंटरएक्टिव. कुछ G2 के लिए 5 पॉइंट्स के लिए क्या पॉसिबिलिटी है गाइस? नाउ इसमें एनीवन ऑफ यू दो हु वांट टू पार्टिसिपेट बताओ. सर, G2 के लिए अगर 1 विन करना है तो उसे 1 तो विन सबको ही करना है एंड 2 ड्रॉ होगा. 1 विन सबको ही करना है, 2 विन कर नहीं सकते हैं हम, मेरी मजबूरी है क्योंकि इसमें दिया हुआ है, राइट. तो 6 पॉइंट्स है, तो 1 विन 2 ड्रॉ, सो इन दैट केस 5 पॉइंट्स, सो लॉस विल बी अगेन 2 क्योंकि टोटल नंबर ऑफ मैचेस 5 भी तो करने हैं, राइट. ओके, व्हाट अबाउट G3? G3 हैज 3 लॉस, तो 9 पॉइंट्स के लिए ऑब्वियसली 2 विन रहेगा, 3 विन एंड 0 ड्रॉ, राइट. व्हाट अबाउट G4? नो, यहां पे G4 एक मैच लॉस कर चुका है, ध्यान दीजिएगा. G4 और K1 में K1 won, राइट. तो फॉर 12 पॉइंट 4 विन 1 लॉस 0 ड्रॉ, राइट. व्हाट अबाउट G5? 3 पॉइंट्स है, 1 विन तो कराना ही है मेरे को, दिस इज बीन गिवन ना, ध्यान दीजिएगा कि ईच ग्रुप won at least one round, सो 1 विन एंड 4 लॉस 0. So this is an affair of a minute, not more than that. अगर ध्यान से इसको देखो तो, right? Now let's come into the Z Academy. Z Academy के बातें हैं. Point first है 6. What are the possibilities? 6 के लिए अब 1 win और 3 draw तो नहीं कर सकते,
रीजन बीइंग के पॉइंट तो छह हो जाएंगे पर तीन ड्रॉ फिर किसके साथ, यहाँ पे है ही नहीं। जीवन के साथ एक मैच ड्रॉ हो सकता है, जीटू के साथ एक ही मैच ड्रॉ हो सकता है, दो मैच तो खेलेगा ही नहीं ना। सो ये थ्री ड्रॉ वाला तो नहीं चलेगा भाई, दिस इज नॉट पॉसिबल राइट। सो व्हाट आर द अदर पॉसिबिलिटी देन, एक ही बचता है मेरे पास, टू विन, तो 6 पॉइंट, जीरो ड्रॉ एंड थ्री लॉस। अग्री, समझ में आ रहा है सबको? नाउ सिमिलरली के टू के लिए मेरे पास 7 पॉइंट्स है, 3 विन नहीं हो सकता है ऑब्वियसली, तो 2 विन, सही, एक विन करेंगे तो फिर वही 4 पॉइंट ड्रॉ में तो नहीं आएगा ना, तो ठीक है 2 विन 6 पॉइंट, 1 ड्रॉ 3 एंड 2 लॉस्ट, ठीक है। के थ्री के लिए तो बस ये टेबल पहले फिल करना था, उसके बेसिस पे हम लोगों को आंसर करना था राइट। के थ्री के लिए 3 विन नहीं हो सकता है, वी नो दैट, सो ऑब्वियसली 2 विन 6 पॉइंट, देन देर हैज टू बी 2 ड्रॉ 8 पॉइंट हो गया, 1 लॉस्ट। अब ना यहाँ पे देखो ऊपर वाले में 3 ड्रॉ है, जीवन का 1 और G2 का 2, तो इसके ड्रॉ तो ऐसे ही आंख मूंद के 0-0 कर दोगे, क्योंकि पहले ही मेरे पास 2-1 3 ड्रॉ आ चुका है ना। तो अब K4 और K5 के लिए 6-6 पॉइंट चाहिए, तो उसके लिए 100% ये दो दो मैच खेले होंगे, सो दिस विल बी लाइक के 3 लॉस्ट एंड 3 लॉस्ट। ये टेबल कंप्लीट समझ में आ गया हर किसी को? गिव मी अ थम्स अप एंड आई प्रोसीड। यस, नो, दिस इज अ टाइप ऑफ क्वेश्चन जिसमें पॉइंट को डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ा है राइट। कोई कैट में क्वेश्चन आए जिसमें हो सकता है कुछ और मेरे को डिस्ट्रीब्यूशन हो, फ्रीक्वेंसी के बेसिस पे हम लोग गोल्स को डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं या कुछ। व्हाई ओनली गेम्स एंड टूर्नामेंट यार, कोई मतलब कुछ भी सेट ले जहां पे ये कॉन्सेप्ट वर्क करना हो, वी कैन डू इट राइट। ठीक है, अब नाउ इसमें हम आते हैं, विच ऑफ द फॉलोइंग ग्रुप्स ड्रू द मैक्सिमम नंबर ऑफ राउंड्स, सो मैक्सिमम नंबर ऑफ राउंड्स इज बीइंग ड्रू बाय K3 राइट। So A answer, the total number of rounds that K4 lost 3, and the maximum number of win for a team does in the Z group, Z maximum number of win is 2 for a team बोला है right, हर किसी का दो ही win है। Now कुछ inferences हम लोग draw कर सकते हैं, जैसे कि हम लोगों ने last question में देखा था, यहाँ पे देखो यहाँ पे जो draw है यहाँ पे, आप किसी को ये तो नहीं लग रहा है ना कि इसके draw odd कैसे हो गए 3, इसके draw odd नहीं है भाई, वो इसके मैचेस ग्रुप एलेक्स का जेड के साथ हुआ है राइट। तो ये 3 और ये 3 ड्रॉ मिलके 6 हो जाएंगे, मतलब जो मैं बोलना चाह रहा था इवन वाला। ठीक है, इसके नंबर ऑफ विन इसके नंबर ऑफ लॉस के बराबर होगा, इसके नंबर ऑफ विन इसके नंबर ऑफ लॉस के बराबर होगा। यस, ठीक है। अब नो इन्फरेंसेस इसी तरह क्वेश्चन में नहीं है, बस इसी तरह हम लोग करते हैं अगर, तो देखो यहाँ पे अगर ड्रॉ के टर्म में बात करते हैं तो इसका देखो 2 ड्रॉ है, तो एक तो इससे हुआ होगा, एक इससे पक्के से, एक इसका एक मैच और बच गया वो इससे ड्रॉ हुआ होगा। सिमिलरली अगर थोड़ा सा दिमाग लगाओगे तो शायद विन या लॉस के टर्म में निकल जाए, है ना। ठीक है, ये टाइप क्लियर है ना बिल्कुल एवरीवन। लेट्स मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। नाउ इस क्वेश्चन को हम लोगों ने आई होप के जितना अभी तक हम लोगों ने पढ़ाया यू विल बी एबल टू सॉल्व इट वेरी फास्ट राइट। तो एक बार इसको सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को, 4, 5 एंड 6, ये आई गेस प्रीवियस किसी ईयर कैट में ही पूछा था, बट बहुत बहुत पहले की बात है राइट। तो एक बार इसको सॉल्व करते हैं, सेट 2 स्टार्ट सॉल्विंग आंसर क्वेश्चन नंबर 4, 5, 6 प्राइवेटली राइट। इसमें एक चीज पे ध्यान दीजिएगा, गलत इंटरप्रेट मत कर लेना जिसकी वजह से क्वेश्चन ही नहीं बनेगा। ये यहाँ पे जो पॉइंट दिया हुआ है ना कि तुम्हारा नो टू टीम्स हैव द एग्जैक्ट सेम काउंट फॉर विन ड्रॉ एंड लॉस, कहने का क्या मतलब है, मान लो कि इंडिया का विन ड्रॉ और लॉस 2-1-1 है, तो पाकिस्तान का भी 2-1-1 हो नहीं पॉसिबल है, मतलब तीनों रेस्पेक्टिवली सेम हो। अगर मैं बोलूं कि पाकिस्तान का विन 2 है ड्रॉ 0 है और 2 लॉस है, तो ये पॉसिबल है, अगर सिर्फ विन अगर मैच कर रहा है तो ये पॉसिबल है,
ये पूरा का पूरा रो, मेरा कहने का मतलब है कि वो सेम नहीं हो सकता है फ्रीक्वेंसी के टर्म में, विन रो और लॉस के टर्म में रेस्पेक्टिवली. ऑलराइट, अब इसको बनाओ. चलो गाइस इसको डिस्कस करते हैं. राइट, कितने आंसर, जस्ट जस्ट लेट मी सी कितने लोगों ने आंसर किया है. हर्ष, शरण्या, नंदिनी. ऑलराइट, ठीक है इसको, चलो मैं एक बार इसको डिस्कस कर लेते हैं. एक बार आंसर मार्क कर लीजिएगा. ठीक है, ओके हिमांशु, ठीक है एक बार आंसर मार्क कर लो. अनन्या, ऑलराइट. ठीक है, ओके आंसर्स मार्क कर लीजिए. क्वेश्चन नंबर 4, फाइंड द नंबर ऑफ मैचेस वॉन बाय ऑस्ट्रेलिया. आंसर इज, नंबर ऑफ मैचेस वॉन बाय ऑस्ट्रेलिया इज, आंसर इज 1. हाउ मेनी मैचेस एंडेड इन ड्रॉ. आंसर इज 4. एंड व्हाट वाज द आउटकम ऑफ द इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया मैच. द आंसर इज सी, ड्रॉ. ऑल करेक्ट है, किसी का ऑल करेक्ट? चलिए गुड, ओके. इट्स नॉट अगेन अ टफ वन, एकदम इजी लेवल, इजी टू मॉडरेट लेवल के क्वेश्चन हम लोग सॉल्व कर रहे हैं गाइस. अपने एडवांस क्लास में गोल्स, गेम्स एंड टूर्नामेंट के काफी से टफ लेवल के क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करेंगे. राइट, सी व्हाट्स बीन गिवन. के गिवन बिलो इज अ रैंडम टेबल एट द एंड ऑफ द हॉकी टूर्नामेंट. फॉर ईच विन 2 पॉइंट, फॉर अ विन 2 पॉइंट, फॉर अ ड्रॉ 1, फॉर अ लॉस 0. दिस हैज बीन गिवन. व्हाट एल्स, व्हाट एल्स इज गिवन. वी आल्सो नो दैट साउथ अफ्रीका स्पेन मैच वाज अ ड्रॉ. South Africa and Spain. This match is a draw. All right. Let's note it down. Then each team has played exactly one match with the other teams. It means that ke sabke matches played 4 hai. All right. No teams have the exact same count for the win, draw, and loss. Ye to maine pehle hi bata diya. Respectively with the other teams, and Australia has won more matches than Spain. This has been given that Australia has won more matches than Spain in terms of win, right? Okay, so we have read this also. You note that points. Up proceed karte hai. Jaise ke for India, let's see. The points given is 6. Lost 0 pehle hi de diya hai. Theek hai? To iske liye possibility kya hai? Possibility nahi, bas ek hi case hai jo ki possible hai. कौन सा? अगर हम 3 विन करेंगे तो नहीं पॉसिबल होगा. ये समझ में आ रहा है ना? 3 विन में दैट विल फेच यू 6 पॉइंट, बट लॉस्ट 0 है तो हमको एक ड्रॉ डालना पड़ेगा, तो उसके पॉइंट 7 हो जाएंगे, नहीं पॉसिबल होगा. राइट, तो दिस हैज टू बी 2 विन 4 पॉइंट्स एंड 2 ड्रॉ. इज दिस क्लियर टू एवरीवन? राइट, 3 विन क्यों नहीं हुआ ये क्लियर है? किसी को अगर नहीं समझ में आए कहीं भी, अगर अटको तो तुरंत फट से ऑडियो ऑन करके मुझसे पूछ लेना गाइस. ठीक है, नो पाकिस्तान हैज 6 पॉइंट्स. राइट, तो इसका अब 2-2-0 लिख सकते हैं हम लोग, बट इन दैट केस में इंडिया पाकिस्तान सेम हो जाएगा नंबर ऑफ विन, ड्रॉ एंड लॉस. सो दिस हैज टू बी, कोई दूसरा केस देखना पड़ेगा. तो 3 विन करते हैं तो 3 × 6, 3 × 2, 6 पॉइंट्स, तो 0 ड्रॉ एंड 2 लॉस, हो गया 6. ठीक है, अब ऑस्ट्रेलिया पे आते हैं. हमको ऑस्ट्रेलिया के बारे में एक इन्फो ये पता है कि ऑस्ट्रेलिया हैज वॉन मोर मैचेस देन स्पेन, विच मींस दैट कि यार इसका, जब किसी का नंबर ऑफ मैचेस वॉन 0 हो करके नंबर ऑफ मैचेस वॉन ज्यादा कैसे हो सकता है? ये तो नहीं पॉसिबल है ना. ठीक है, तो ये एक मैच तो जीता ही जीता, दो जीत नहीं सकता क्योंकि 3 ही पॉइंट है. तो एक मैच जीता होगा, 2 पॉइंट, तो एक ड्रॉ हुआ होगा, 3 पॉइंट, लॉस्ट 2 हो गया, लॉस्ट 3. ऑलराइट, ये क्लियर है? सॉरी, लॉस्ट सर, पाकिस्तान विल लूज 1 मैच ना. जस्ट अ मिनट, हाँ सॉरी, मैंने 5 करके दिमाग में रखते हुए कर लिया है, लूज 1 होगा उसका. ठीक है, और ऑस्ट्रेलिया का भी 2 हो गया, तो दिस हैज टू बी लॉस्ट ऑफ 2 मैचेस. राइट, अब स्पेन पे आते हैं. हमको पता है कि साउथ अफ्रीका स्पेन मैच वाज अ ड्रॉ. ठीक है, स्पेन का नंबर ऑफ मैचेस वॉन ऑस्ट्रेलिया ज्यादा हो नहीं सकता है, इनफैक्ट बराबर भी नहीं हो सकता है, तो स्पेन मस्ट हैव 0 मैचेस वॉन. ऑलराइट, तो स्पेन का ड्रॉ कितना होगा? तो ऑब्वियसली 3 पॉइंट वो ड्रॉ से ही लाया होगा, तो दिस हैज टू बी 3, है ना? तो लॉस्ट कितने होंगे उसके? 1.
लेट मी मेक इट क्लियर, यहां तक के टेबल में किसी को प्रॉब्लम है क्या? एनीवन? नहीं है, प्रोसीड, सेलेक्ट प्रोसीड. नाउ इसके बेसिस पे हम लोग क्या आंसर कर सकते हैं? फॉर द नंबर ऑफ मैचेस वॉन बाय ऑस्ट्रेलिया, नंबर ऑफ मैचेस वॉन बाय ऑस्ट्रेलिया इज वन, ये तो इजी था. हाउ मेनी मैचेस एंडेड इन अ ड्रॉ, देखना पड़ेगा मुझे अभी. और व्हाट वाज द आउटकम ऑफ द इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका मैच, राइट? हमको क्या पता है? साउथ अफ्रीका का ना पॉइंट दिया हुआ है, ना वॉन ड्रॉ और लॉस दिया हुआ है, बट मेरे को पता है कि चार मैच खेला है, एक मैच इसका ड्रॉ है, राइट? तो साउथ अफ्रीका का एक मैच स्पेन से ड्रॉ है. ना आप ध्यान दो, यहाँ पे एक मैच ड्रॉ, काउंट करो नंबर ऑफ ड्रॉ, 3, 4, 5, 6, 7 ऑड हो गया. ये पॉसिबल ही नहीं है. मतलब एटलीस्ट कम से कम इसका या तो एक और ड्रॉ होगा, है ना, इसको इवन में करने के लिए. समझ में आ रहा है? अब ना इसके हम लोग ये भी कर सकते हैं कि काउंट द नंबर ऑफ मैचेस विन टोटल अभी तक, 3, 4, 5, 1, 6, लॉस्ट कितना है? 4 ही है. तो मिनिमम कम से कम 2 लॉस तो और होगा ही होगा. और यहाँ पे मैंने बोला कि एक ड्रॉ है, तो एक और ड्रॉ 100% होना ही चाहिए. तो ये लॉस्ट जो 2 ही होगा, मिनिमम का कंडीशन नहीं रहेगा, दिस हैज टू बी ओनली 2. और यहाँ पे ड्रॉ कितने हो जाएंगे इसके? 2. विन कितना हो जाएगा? 0. पॉइंट्स कितने हो जाएंगे? ड्रॉ से 2 पॉइंट आया. इज दिस क्लियर टू एवरीवन? सो हाउ मेनी मैचेस एंडेड इन अ ड्रॉ? तो 2, 1, 3, 3, 6, 2, 8 डिवाइडेड बाय 2. ये पता है क्यों कर रहे हैं? सो दैट्स व्हाई 4 इज द आंसर. 4 मैचेस इन रॉ. ऑलराइट, ओके. लास्ट वन, व्हाट वाज द आउटकम ऑफ इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका मैच? अब ध्यान दो, इट्स वेरी इजी टू फाइंड. अभी जितने क्लास अगर अटेंड किए ऑडिटिवली तो निकाल लोगे. कैसे? ध्यान दो, हमको पता है स्पेन साउथ अफ्रीका ड्रॉ है, दिस इज ड्रॉ. ऑलराइट, स्पेन के 3 ड्रॉ है, एक साउथ अफ्रीका के साथ हो गया, तो दूसरा ऑब्वियसली ऑस्ट्रेलिया के साथ भी मैच ड्रॉ होगा उसका, और तीसरा ड्रॉ होगा इंडिया के साथ. अग्री? क्योंकि 3 ड्रॉ है तो 3 अलग अलग टीम के साथ होगा ना. तो अलग अलग टीम कौन कौन है ड्रॉ के कैटेगरी में? एक इंडिया है, एक तुम्हारा ऑस्ट्रेलिया है, एक साउथ अफ्रीका है, ठीक है? तो स्पेन का तीनों ड्रॉ तो हो गया, ऑस्ट्रेलिया का एक ड्रॉ वो भी हो गया, साउथ अफ्रीका का एक ड्रॉ बचा हुआ है, इंडिया का भी एक ड्रॉ बचा हुआ है, राइट? समझ में आया गेम? तो बेसिकली इंडिया का एक ड्रॉ बचा हुआ है, तो इंडिया का जो ड्रॉ होगा वो ऑस्ट्रेलिया का तो सारा हो गया, स्पेन का भी सारे काउंट पूरे हो गए, तो इंडिया का जो ड्रॉ हुआ होगा वो साउथ अफ्रीका के साथ ही हुआ होगा. सो इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका मैच नीड्स टू बी अ ड्रॉ. ये क्लियर हो गया हर किसी को कैसे हम लोगों ने इंटरप्रीट किया है बेस्ड ऑन द पॉइंट्स, बेस्ड ऑन ड्रॉ, बेस्ड ऑन नंबर ऑफ मैचेस वॉन और लॉस्ट? मतलब इन नटशेल आई एम आस्किंग के आज का क्लास क्लियर है बिल्कुल इफ टू एवरीवन? कोई डाउट किसी को तो नहीं है? ऑलराइट, तो इसके कुछ और टफ लेवल के क्वेश्चंस इस टाइप के हम लोग अपने एडवांस क्लास में सॉल्व करेंगे, ठीक है? चलो मैं होमवर्क दे रहा हूँ तुम लोग, एक मैं होमवर्क दे रहा हूँ, लेट्स सी कितना लोग उसको करते हैं दिल लगा करके. स्लॉट 1 का पेपर कैट 21 का, यू कैन ईजिली फाइंड, इट्स रीडली अवेलेबल, गूगल पे मिल जाएगा. द टास्क इज गो थ्रू द क्वेश्चंस, देयर आर 4 सेट्स. आइडेंटिफाई अ सेट व्हिच यू थिंक दैट कि वो गेम्स एंड टूर्नामेंट का है. नाउ ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ? क्योंकि द क्वेश्चन व्हिच केम इन स्लॉट 1 ऑफ कैट 21, लोगों को पता ही नहीं लगा यार कि वो गेम्स एंड टूर्नामेंट का. हालांकि अगर तुम थोड़ा सा दिमाग लगाओगे ना तो यू विल बी एबल टू अंडरस्टैंड कि ओके दिस क्वेश्चन बिलोंग्स टू गेम्स एंड टूर्नामेंट. हम लोग ऐसा सॉल्व कर चुके हैं. So this is the first task to identify the question in which set belongs to games and tournament and try to solve that. We have already done this. Iska bas ek notch higher version hai. Reason being ke representation question ka thoda alag hai. Aur teams ke term mein agar baat karo to 8 teams hai usme. But haan, so that will fit you 6 questions. 6 questions ke marks tumko milte hai usme. Theek hai? तो आइडेंटिफाई द क्वेश्चन स्लॉट 1 गेम्स एंड टूर्नामेंट का कौन सा है एंड ट्राई टू सॉल्व दिस. हो जाएगा ये? नाउ एनीवन ऑफ यू दोज वर एबल टू डू दैट, आइडेंटिफाई कर लिया एंड सॉल्व कर लिया, तो जस्ट मुझे पर्सनली व्हाट्सएप पे सेंड कर देना. ऑलराइट गाइस,
दैट्स ऑल फॉर टुडेज क्लास. किसी को कोई डाउट है तो पूछ सकता है. सो हम लोगों ने पढ़ा क्या है आज, इज बेसिकली के इन्फेरेंसेस ड्रॉ करना एंड टेबल को कंप्लीट करना, या टेबल कंप्लीट टेबल के बेसिस पे इन्फेरेंसेस ड्रॉ करना गेम्स का, ये हम लोगों ने आज सीखा है. और टेबल अगर इनकम्प्लीट हो तो बेस्ड ऑन द इन्फो गिवन वी नीड टू फर्स्ट ऑफ ऑल कंप्लीट द टेबल एंड देन वी नीड टू प्रोसीड टूवर्ड्स द इन्फेरेंस वाला पार्ट, राइट? आई डोंट थिंक किसी को कोई प्रॉब्लम होगा. सबको समझ में अगर आ गया है तो लेट्स कॉल इट फॉर द डे. वो जो मैंने होमवर्क दिया है याद से उसको, I'll just see that के कितने लोग सॉल्व करके मुझे भेजते हैं. इफ एटलीस्ट अगर सॉल्व नहीं हो पाए, इफ यू आर एबल टू आइडेंटिफाई के दिस क्वेश्चन बिलोंग्स टू गेम्स एंड टूर्नामेंट, सो लाइक एक स्टेज के मेरा क्लियर है, एटलीस्ट आई विल बी हैप्पियर के चलो ठीक है, एटलीस्ट आइडेंटिफाई तो कर लिया, सॉल्व करवा लेंगे, ठीक है. बट आई ट्राई, बट आई से दैट के ट्राई ट्राई इट एंड सॉल्व इट, हो जाएगा. उस टाइप क्वेश्चन हम लोग सॉल्व कर चुके हैं, राइट? ओके, दैट्स ऑल गाइस देन. थैंक यू, थैंक्स अ लॉट.